तो कुछ रीसेंट वीक्स में ही मैं एपो मेकर के 2 कस्टम मैकेनिकल कीबोर्ड्स पर ऑलरेडी वीडियो कर चुका हूं। ये मेरे पास आज के इस वीडियो में है एपो मेकर और फेकर के प्यार से बना हुआ, यानी कि एपो मेकर एक्स फेकर गैलेक्सी 80 कस्टम मैकेनिकल कीबोर्ड। और ये जब मेरे पास में आया था, इसका बॉक्स मैंने पकड़ा था ना, तो मुझे लगा यार नॉर्मल जो कीबोर्ड्स मेरे पास अभी तक एपो मेकर के आए हैं ये उनसे काफी ज्यादा हैवी है। तो यही जानेंगे आज के इस वीडियो में, ऐसा क्या है इसमें स्पेशल और क्यों ये बक्सा है इतना हैवी। तो वीडियो को पूरा एंड तक देखें और कहीं मत जाइएगा। वी विल बी राइट बैक। तो भाई फर्स्टली पैकेजिंग में हर प्रोडक्ट में कुछ अलग ही करते हैं एपो मेकर वाले, कोई फिक्स थीम नहीं है इनकी, कुछ भी करते हैं लोग। तो इस बॉक्स को जब हम लोग ओपन कर लेंगे ना, सबसे पहले वी विल बी गेटिंग द कीबोर्ड यूनिट इटसेल्फ, क्योंकि काफी ज्यादा हैवी है। इसके बारे में भी आगे चलकर बात करेंगे। इसके अलावा अपने को कुछ पेपर वर्क मिल रहा है। वी आर गेटिंग 2 एक्स्ट्रा स्विचेस, एक कंबाइंड की कैप एंड स्विच पुलर मिल रहा है, और साथ ही साथ में एक USB Type-C to Type-A केबल मिल रही है अच्छी क्वालिटी की। सबसे पहले इस कीबोर्ड की जो बिल्ड क्वालिटी है ना, बहुत ज्यादा सॉलिड है, अनलाइक द अदर 2 मॉडल्स जो कि पहले मैंने रिव्यू किए थे। आपको बता दूं कि इसकी जो बॉडी है दैट इज मेड अप ऑफ एल्यूमिनियम एंड नॉट प्लास्टिक। बाकी जो दोनों कीबोर्ड्स थे, जो अपना इससे पहले मेरे पास में शैडो एक्स आया था, वो भी प्लास्टिक बिल्ड था, बट दिस इज मेड अप ऑफ एल्यूमिनियम। इसका वेट करके देखेंगे ना आप, तो मैंने रियलाइज किया कि इस कीबोर्ड का वेट 1.7 किलोग्राम्स है। जी हाँ, सही सुना आपने। इसके कंपैरिजन में ये देख लो शैडो एक्स का जो वेट है वो कितना आता है, तो दोनों के बीच में डिफरेंस देखो कितना मैसिव है। मतलब समझिए कि देखो मल्टीपल यूजेज प्रोडक्ट है। आपको टाइपिंग करनी है, कीबोर्ड की तरह यूज करना है, वो काम तो आएगा ही। उसके अलावा आपका अगर कभी कोई कलेश हो जाता है तो उस केस में समझ रहे हो ना आप। Very dangerous! TKL यानी कि 10 कीलेस लेआउट के साथ में ये कीबोर्ड आता है, जो कि आजकल इंडिया में वाइडली पॉपुलर है। काफी जो आपका स्पेस है ना टेबल का, वो सेव हो जाता है और आपके ओवर द टेबल एक नीट एंड क्लीन सा लुक निकल कर आता है। एक चीज जो शायद आपको बॉदर कर सकती है वो ये है कि इस कीबोर्ड में आपको किसी तरह का कोई हाइट एडजस्टमेंट के लिए नीचे स्टैंड नहीं मिलता, यानी कि जो इसका एलिवेशन है दैट इज फिक्स्ड और बाय एनी मींस आप इसको चेंज नहीं कर सकते, जैसा है वैसा ही है। यहाँ बैक साइड में आपको फर्स्टली एक USB Type-C पोर्ट मिल रहा है इसको चार्ज करने के लिए, या इसको वायर्ड मोड में यूज करना चाहते हैं तो उसके लिए। इसके अलावा आपको एक मैक एंड विंडोज स्विच मिल रहा है, डिपेंडिंग ऑन द प्लेटफॉर्म या ऑपरेटिंग सिस्टम जिस पर आप इसको यूज करना चाहते हैं उसके बीच में चूज कर सकते हैं। एंड लास्टली आपको इसको ऑन या फिर ऑफ करने के लिए एक और स्विच मिल रहा है। बाय द वे कीबोर्ड जो है ट्रिपल कनेक्टिविटी मोड के साथ में आता है। यहाँ साइड पर आपको एक छोटा सा कंपार्टमेंट मिल रहा है मैग्नेटिक सा, जिसको आप रिमूव करके यहाँ पर से इसका 2.4G वायरलेस डोंगल जो होता है ना, उसको रख सकते हैं, निकाल सकते हैं, फिर उससे आप इसको जो है वायरलेसली कनेक्ट कर सकते हैं। मेरी नजरों में दिस इज द बेस्ट वे टू कनेक्ट दिस कीबोर्ड, क्योंकि यहाँ पर आपको किसी भी तरह का कोई इनपुट लैग या फिर डिलेड रिस्पॉन्स देखने को नहीं मिलेगा, विच इज वेरी हेल्पफुल फॉर सिनेरियोज लाइक गेमिंग। तो आप इसको ब्लूटूथ की हेल्प से भी वायरलेसली कनेक्ट कर सकते हैं, एंड आपको वायर्ड मोड तो मिल ही रहा है जिसके थ्रू आप इसको केबल के थ्रू भी कनेक्ट कर सकते हैं। कमिंग टू द की कैप्स, ये मैंने जो बाकी मॉडल्स रिव्यू किए थे उनमें भी मुझे देखने को मिली थी। दीज आर डबल शॉट PBT की कैप्स जो कि MDA प्रोफाइल के साथ में आती हैं। टाइपिंग के टाइम पर काफी इंजॉयबल एंड कंफर्टेबल सा एक्सपीरियंस मिलता है। यहाँ पर बस एक छोटी सी जो इनका डाउन साइड रहता है वो ये रहता है कि आपको इसको थोड़ा रेगुलर इंटरवल्स पर क्लीन करना पड़ता है, वरना ओवर द पीरियड ऑफ टाइम इस पर थोड़ा सा डस्ट डिपॉजिट हो सकता है, ऑयल बिल्डअप हो सकता है, तो उसका आपको ध्यान रखना है। इसको रिमूव करने पर वी गेट द मार्बल व्हाइट मैकेनिकल स्विचेस जो कि 5 पिन लीनियर स्विचेस हैं, एंड सभी स्विचेस और स्टेबलाइजर्स जो यूज किए गए हैं वो फैक्ट्री ल्यूब्ड आते हैं। वैसे आपको बता दूं कि जो कीबोर्ड है वो कंप्लीटली हॉट स्वैपेबल है, यानी कि 3 पिन और 5 पिन दोनों तरह के स्विचेस को सपोर्ट करता है। वैसे एपो मेकर कीबोर्ड्स में ना आप देखेंगे कि वेबसाइट पर जब हम लोग जाते हैं तो हमको स्विच ऑप्शंस भी मिलते हैं, लेकिन यहाँ पर इस पर्टिकुलर मॉडल में ना अपने को स्विच वेरिएशंस नहीं मिलते। आपके पास सिर्फ एक सिंगल ऑप्शन ही है जो कि इसके मार्बल व्हाइट मैकेनिकल स्विचेस है, आप बस वही जो है उसके साथ में इसको बाय कर सकते हैं, कोई स्विच ऑप्शन नहीं मिलता। तो जो स्विचेस है ना ये टैक्टाइल नहीं है, दीज आर लीनियर स्विचेस, एंड कुछ इस तरह का बड़ा सैटिस्फाइंग साउंड जो है ये प्रोड्यूस करते हैं। तो वेबसाइट पर जाकर इस मॉडल को देखेंगे आप तो टोटल 5 कलर ऑप्शंस आपको इसमें मिलते हैं, जो कि बहुत ही शानदार दिखते हैं। मेरे को यहाँ पर पर्टिकुलरली जो भेजा गया है ना, दिस इज द वाइट वेरिएंट, और पता नहीं क्यों मुझे ये किसी एंगल से वाइट नहीं दिखता, मतलब थोड़ा सा ऑफ वाइट या फिर क्रीमिश सा इसका कलर है, और जो इसके की कैप्स का कलर है वो तो आपके सामने है ही, तो मुझे नहीं पता इसमें वाइट क्या है। बाकी हो सकता है थोड़ा कंपनी के जो टीम है वो कलर ब्लाइंडनेस से गुजर रही हो, तो वो भी एक पॉसिबिलिटी रह सकती है।
बाकी दिस इज अ कंप्लीट RGB बैकलिट कीबोर्ड। सभी कीज के नीचे आपको RGB जोन्स मिलते हैं एंड यहाँ पर एक छोटा सा RGB स्ट्रिप भी आपको मिलता है विच एड्स टू द एस्थेटिक्स। एंड सॉफ्टवेयर लेवल पे आप इसकी जो लाइटिंग है उसको कंट्रोल कर पाएंगे, चेंज कर पाएंगे अपने सेटअप और अपने मूड के अकॉर्डिंग। तो ओवरऑल वेबसाइट पर आप प्राइसिंग जाकर चेक करेंगे, तकरीबन $106 के आसपास इसकी जो प्राइसिंग है वो रहती है कीबोर्ड की। और कई लोग मेरे वीडियोस के नीचे आकर ना ये भी कमेंट करते हैं इस तरह की जो एपो मेकर के मैं वीडियोस बनाता हूं उसमें कि इस प्राइस में हम इंडिया में बड़े ब्रांड्स जैसे कि कॉर्सेर हो गया, XPG हो गया, इस तरह के ब्रांड्स का अपने को ऑलरेडी मैकेनिकल गेमिंग कीबोर्ड्स मिल रहे हैं, तो इनमें ऐसा स्पेशल क्या है? तो भाई बहुत सारी चीजें होती हैं जो ना एक नॉर्मल उस तरह के कीबोर्ड को एक कस्टम कीबोर्ड से डिफरेंट बनाती हैं। तो अगर आप चाहते हो कि इसके ऊपर मैं डिटेल में बात करूं, डू लेट मी नो इन द कमेंट सेक्शन, ये काम भी करेंगे। और बाकी बस मेरे हिसाब से अगर आप इसके ऊपर $106 खर्चेंगे, दिस इज सुपर लॉन्ग लास्टिंग प्रोडक्ट और क्वालिटी वाइज, साउंड वाइज भाई साहब क्या मजेदार चीज है। सो ये थी मेरी वीडियो इस कीबोर्ड के ऊपर। आपको कैसा लगा है कीबोर्ड कमेंट सेक्शन में आकर जरूर बताना। वीडियो पसंद आई हो डोंट फॉरगेट टू हिट द लाइक बटन, वीडियो को शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी, ताकि आपको मेरी वीडियो का नोटिफिकेशन मिले सबसे पहले। तो मिलता है दोस्तों अगली वीडियो में। टिल देन चीयर्स।